रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। व्यूअर, आज मैं एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ और उम्मीद है कि आपको बहुत ही पसंद आएगी। व्यूअर, ये बोनलेस मैंने चिकन लिया है, ये एक पीस है और आज हम चिकन टेम्पुरा बनाने लगे हैं। इस तरह के मैंने पीस छोटे छोटे लंबे लंबे मैंने काट लिए बारीक। इसमें जो चीज़ें जाएंगी वो है कॉर्नफ्लोर 1 टीस्पून जो है वो लेमन का जूस है व्यूअर, और 1/2 टीस्पून जो है वो ब्लैक पेपर है। 1 कप मैदा, 2 एग की जो है सफ़ेदियाँ, ब्लैक पेपर ये कोटिंग के लिए, ब्लैक पेपर 1/2 टीस्पून नमक, और ये कॉर्नफ्लोर है, ये भी 1/2 टीस्पून है। तो 1 टीस्पून इसमें जाएगा लहसुन। सबसे पहले भी बस हम इसमें ये डालेंगे चिकन, इसमें डालेंगे लेमन, इसको मिक्स करेंगे। व्यूअर, हमने लेमन लगा लिया और मुझे लहसुन याद नहीं रहा था, तो इसमें 1 टीस्पून जो है वो लहसुन डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। लहसुन पाउडर हो तो वो बहुत ही अच्छा है, लेकिन मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने लहसुन जो है वो डाल दिया। तो व्यूअर, अब इसको हम रखते हैं, अब दूसरे काम की तरफ आते हैं। सबसे पहले इसमें हम मैदा डालेंगे, हम फ्रूट डालेंगे, बेकिंग सोडा डालेंगे 1/2 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, अंडा डालेंगे, और 1/2 टीस्पून जो है वो नमक डालेंगे। इसको मिक्स करेंगे हम। पानी शामिल करेंगे थोड़ा सा। ये इस तरह हमने ये मुकम्मल कर लिया, यानी कि शक्ल में आ जाए। ज़्यादा बारीक पतला भी ना हो और ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। और अब कोटिंग के लिए हम तैयार करते हैं। ये तकरीबन 1/2 कप मैंने मैदा ले लिया और इसमें मैंने 1/2 टीस्पून जो है ब्लैक पेपर डाल लिया और 1/2 टीस्पून मैंने नमक डाल लिया। इनको अच्छे से मिक्स करना है। अब इसकी कोटिंग करते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर इस तरह इसको हमने कोटिंग कर लेनी है इसकी। इसी तरह सबको कर लेना है हमें। बस सारे हमने इस तरह रेडी कर लिए हैं। तो फिर अब इनको हम स्टार्ट करते हैं। ऑयल हमने गर्म करने के लिए रख दी है। ऐसे इसको डिप करते जाएंगे, अच्छे से करके तो कोटिंग करके इसमें डालते जाएंगे।
स्लो मीडियम पे बनाएंगे ताकि वजह जले ना। ये हमारी रेडी हो गए, इनको हम डिश आउट करते हैं। दूसरे डालते हैं, इसी तरह कोटिंग इनकी करनी है, अच्छे से कटिंग करके इसमें डालते जाएंगे। इसको थोड़ा चेक करते हैं कैसी बनी है। ये बहुत ही मज़े की बनी है, बहुत ही मज़ेदार बनी है। ये भी हमारे मुकम्मल हो गए हैं। अब इसको भी डिश आउट करते हैं। बिल्कुल स्लो मीडियम जो है फ्लेम पे मैंने बनाया, क्योंकि अगर ज़्यादा तेज़ होगी तो ये फ़ौरन जल जाएंगे। चलो अभी बार हमारी रेसिपी रेडी है। तो चिकन टेम्पुरा आपको कैसा लगा, अब कैसी ये रेसिपी लगी आपको? अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द आऊँगी। तब तक के लिए ढेरों दुआओं के साथ अपना ख्याल रखिए और ढेरों दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।